अब हम जिक्र करते हैं कि हमें छींकते हुए क्या करना चाहिए। पहली बात तो ये कि हम फिर से जैसे खांसी के लिए अपना मुंह हम कवर कर रहे हैं, इसी तरह छींकने के लिए भी अपने मुंह को कवर करना चाहिए। कोशिश ये करनी चाहिए कि टिश्यू हाथ में हो ताकि हमारे हाथों पे जरासीम ना लगे या थूक ना लगे, जिसकी वजह से वो जरासीम औरों में मुंतकिल हो सकते हैं या हम में वापस जा सकते हैं। दूसरी चीज़, बेहतरीन तरीका छींकने का ये है कि हम यूं छींकें ताकि ना हमारे हाथों पे कुछ लगे, ना हमारे आसपास जो लोग हैं उनको हमारी बीमारी मुंतकिल हो। तो ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको अगर हम अपना लें तो हम दूसरों को भी सेहतमंद रख सकते हैं और अपने आप को भी। शुक्रिया।